ऑफिस में लंच के बाद इतनी ज़्यादा मीठे की क्रेविंग होती है ना कि क्विक डिज़र्ट बनाने का मन करता है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ माइक्रोवेव केक। मैंने सबसे पहले 2 हाइड एंड सीक के बिस्किट लिए और फिर मैंने इसको हाथ से ही क्रश कर दिया। स्पून से ट्राई किया था बट बिल्कुल भी नहीं हुआ, बहुत बेकार पीसेज आ रहे थे। तो मैंने बस अपने हैंड्स वॉश करे, फटाफट पीसेज करे और उसके बाद मैंने गर्म दूध इसके अंदर डाल दिया। फिर मैंने और मेरी फ्रेंड ने काफ़ी फ़न किया ये पूरे प्रोसेस के अंदर। हमने मिक्स किया और एकदम चॉकलेटी यमी सा दिख रहा था। फिर हमने इसको 5 मिनट्स के लिए नॉर्मल माइक्रोवेव सेटिंग में लगा दिया और ये एकदम कुक होके एकदम यमी केक बन के आया। आई वुड सजेस्ट आइसक्रीम के साथ खाना क्योंकि ये बहुत मीठा नहीं लगता, बट इट्स अ मस्ट ट्राई।